नया से मौगा स्टाइल सीख हो रही है। मौगा स्टाइल सीख हाँ एक दोस्तों, अभी रात में हमारा गाड़ी लोड नहीं हुआ। अभी सुबह सुबह एक ड्राइवर साहब मिल गए, उन्हीं के साथ में अब जा रहे हैं बनाने खाना। अभी जा रहे हैं बाहर, सामान लाएंगे दुकान से, सामान लगने के बाद बनाएंगे। पानी में तो जाते बन जाओ, पानी बहुत बा। देख लीजिए पूरा एक डायरेक्ट है देखा है बना के चला गया। पहले ये गाड़ी मैं चलाता था, अभी गाड़ी छोड़ दिया, अपना दूसरा अभी गाड़ी पकड़ लिया हूँ, इसी कंपनी का ही पकड़ लिया हूँ। हाँ खाली अपन गाड़ी के बारे में बताओ। तब तो मजाक लगा था ना वीडियो बनाओ फिर तो रियल में काहे मजाक लगा था रियल में। देखो भाई मैं वीडियो बना रहा हूँ, इनको मजाक लग रहा है, ये हंस रहे हैं हमको देखकर। क्या लिए हंस रहे हैं? अभी कंपनी का पानी है। आज बनाएंगे खाना, पूरा अंडा गिंडा, अंडे गिंडे, आटा वाटा सब ले लिए। हमारे ड्राइवर साहब है, मिस्त्री है। खाना एक नंबर का लाजवाब। बनाने के बाद दिखाता हूँ कैसा खाना बनाते हैं, एकदम एक नंबर। अभी प्याज और सब काट लिए हैं, अंडा भी अपना निकाल लिए हैं। उसके बाद अब प्याज डालेंगे। अभी तेल भी गर्म हो गया है, अभी ये प्याज और डाल दिए। प्याज और डालकर अभी आटा वाटा सब सानेंगे, आटा वाटा सान कर रोटी बनाएंगे। उसके बाद दिखाते हैं अंडा कैसा बन गया है। अभी ये पूरा आटा रोटी अपना बनने लगा, अंडा बनकर रेडी है। ये अंडा है, देखो अंडा कैसा बना है, कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।